आज हम बना रहे हैं चिकन मंदी। मंदी तो आप लोग ने बहुत देखा, आज हम बना रहे हैं चिकन मंदी, जिसके लिए हमने इस तरह से बड़े बड़े पीस काट लिए हैं चिकन मंदी के। चिकन मंदी तो पूरा होल चिकन का भी बनता है और ये भी होता है। हम सोचे इस तरह से बड़ा बड़ा बनाते हैं और आपको शेयर करते हैं। इसके लिए देखिए हमने चिकन बड़ा बड़ा काट लिया। इसके लिए हमने नफीस चावल लिए हैं। इस चावल का इस चावल से मंदी बहुत ही बढ़िया बनता है, जो 1 केजी का है। और इसको हम आज अभी हम पहले इस चावल को फुला देते हैं, फिर हम चिकन में मसाला मैरिनेट करेंगे। इस तरह से हमने 1 किलो का चावल लिया है। इसमें ये 1 किलो का नफीस चावल बहुत ही बिरयानी, इसमें मंदी के लिए बहुत ही बढ़िया और लंबा लंबा दाना होता है, तो इसीलिए हमने आज नफीस चावल लिए हैं। बिरयानी तो हमने आपके इसमें बहुत डाले हैं, लेकिन वो चावल अलग था, बासमती राइस था। आज ये नफीस चावल है। देखिए इस तरह हम नफीस चावल डालेंगे। इस चावल को हम वॉश कर लेंगे। पहले हम चावल ये फुला देते हैं। चावल फूलेगा तो मंदी हमारा एकदम अलग अलग और अच्छा दाने में बनेगा। इसको हम पानी डाल करके फुला लेते हैं। देखिए इस तरह से हम इसमें पानी डाल के इसको फुला लेंगे। ये चावल में हम अब पानी डाल देते हैं। देखिए इस तरह से हम पानी डाल देते हैं। हम चावल को 2-3 बार कर करके अपने धो लेंगे। ये चावल को हम इस तरह से हम 2-3 बार करके धो लेंगे, ताकि हमारा चावल अच्छे से वॉश हो जाए। ये चावल को हम अपने वॉश 2-3 बार करके धो लेंगे। धोने से क्या होता है कि चावल फुला के 1-2 घंटा पहले रख देते हैं, तो चावल हमारा बहुत ही बढ़िया और अच्छा बनता है। इस तरह से हम सारे चावल को हम अपने धो लेंगे। ये हमारा चावल अच्छी तरह से धुला जाएगा। हो गया। अब हम इसको फूलने के लिए 1-2 घंटे के लिए रख देंगे। और उसके बाद हम अब चलते हैं अपने चिकन की तरफ। देखिए इधर हमारा चिकन है। अब हम इसको मैरिनेट कर लेते हैं। इस तरह से अब हम अपने चिकन को मैरिनेट कर लेंगे। तो चिकन मैरिनेट कर लिया। अब हम पलिस्ता के लिए प्याज काट लेते हैं। इसके लिए हम पहले प्याज को छील लेते हैं, उसके बाद बारीक बारीक काट लेंगे। देखिए सारे प्याज को इस तरह से हम छील लेते हैं। इस तरह से हम सारे प्याज को अपने छील लेंगे। ये हमारा सारा प्याज छिला जाएगा। उसी तरह से हम मेरा एक प्याज छिला गया, उसी तरह हम दूसरे प्याज को भी छील लेंगे। हम मंदी के लिए अपना मसाला मिलाएंगे, जिसके लिए हमने इतना बड़ा बड़ा पीस बनाया है। होल चिकन का भी बनता है, होल बकरे का भी बनता है मंदी, लेकिन हम आपको इस तरह से आज बना के दिखाते हैं। जिसमें हमने लिया है ये अदरक लहसुन का पेस्ट, 1 चम्मच हमने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। उसमें हम अपने अंदाज से 2 बड़े चम्मच दही डाल देंगे, ताकि दही डालने से मैरिनेट में अच्छा ये होता है। उसके बाद हम थोड़ा धनिया पाउडर डालेंगे। देखिए धनिया हमने, देखिए इसमें अब हम एक चम्मच भर करके धनिया पाउडर डाल देंगे, ताकि इससे धनिया पाउडर से इसका ये गोश्त में हमारे अलग ही होता है। हम लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। लाल मिर्च पाउडर डाल दें और इसमें हम फिर बिरयानी मसाला डालेंगे। देखिए इस तरह से हम बिरयानी मसाला थोड़ा डाल देंगे, और इसमें हम अंदाज जायके हस्बे नमक डाल देंगे, जिसमें 1 चम्मच हमने नमक डाला है। नमक डालने के बाद हम टिक्का मसाला डाल देंगे। ये हमारा टिक्का मसाला है, हम 1 पैकेट इसमें टिक्का मसाला डाल देंगे, ताकि हमारा जायका और अच्छा और बढ़िया हो। इस तरह से मंदी भी हमारा अच्छा होगा, अच्छे से फ्राई होगा, अच्छे से रोस्ट होगा। इस तरह से हमें सारे मसाले को मिला देना है, ताकि ये बहुत बढ़िया से सारे चिकन में हमारे मसाला मिल जाए। इतना भी बड़ा मंदी के लिए तो और बड़ा ही चिकन चाहिए, लेकिन हमने तो इतना ही बड़ा रखा है, क्योंकि इतना बड़ा रखने से वो मसाला इसके अंदर पूरे से अच्छे से कोट हो जाएगा। देखिए इस तरह से हम सबको मिला करके इसको भी 2 घंटे के लिए मैरिनेट करके रख देंगे। उसके बाद हम चावल जब बनाएंगे तब हमारा ये बन करके ये होगा। देखिए अब ये हमारा बन गया है। अब इसको हम ढक करके रख देते हैं।
इस तरह से ये हमारा मैरिनेट हो गया है। अब हम इसको अच्छी तरह से ढक कर के रख देते हैं। ये हम इसको 2 घंटे के लिए ढक कर के रख देते हैं। देखिए हमने सारा प्याज अपना छील लिया है। अब हम इसको वाटर में वॉश कर लेंगे। सारे प्याज को डाल करके वॉश कर लेंगे ताकि हमारा जितना भी गंदगी है प्याज में वो सारा निकल जाए। उसके बाद हम इसको पलिस्ता के लिए चॉपिंग बोर्ड पे काट लेंगे। देखिए इस तरह से हम सारे प्याज को अपने साफ़ कर लिए हैं। देखिए इस तरह से धुला गया हमारा सारा प्याज। अब हम इसको चॉपिंग बोर्ड पे अपने रख करके कटिंग कर लेंगे। देखिए इस तरह से हो गया है। अब हम इसको कट कर लेंगे इस तरह से। अब हम सारे प्याज को अपने कट कर लेंगे। पलिस्ता इस तरह से बहुत ही बढ़िया और बढ़िया अच्छा होता है। देखिए इस तरह से हम सारे प्याज को कट कर लेंगे। प्याज अपना काट लिया है। ये सारा प्याज हमारा इतना कट गया है। इतना पलिस्ता के लिए हमने सारे को काट लिया है। ये सारा प्याज हमारा हो चुका है। अब हम इसमें आइए, अब हम इसमें हमारा पतीली गरम है। अब हम इसमें ऑयल डाल देते हैं। देखिए हम इसमें अब ऑयल डाल देते हैं। इस तरह से हमने सारा ऑयल इसमें डाल दिया है। हमने ऑयल डाल दिया। अब हमने जो प्याज को काटा है हम उस प्याज को अब इसमें डालकर लाल कर लेते हैं। ताकि लाल करेंगे प्याज तभी हमारा प्याज पलिस्ता बनेगा। तो फिर हम मंदी में ऊपर से पलिस्ता को डालेंगे। देखिए इस तरह हमने सारे प्याज को डाल दिया है। डालने के बाद अब हम इसको पलिस्ता को लाल कर लेते हैं। इस तरह से हम इसको चला लेते हैं। देखिए हमारा पलिस्ता इस तरह से लाल हो जाएगा। जब तक पलिस्ता हम इसमें कुछ चीनी या नमक डाल देंगे तो हमारा प्याज जल्दी लाल हो जाएगा। अब देखिए इधर हम पानी चढ़ा दिए हैं। पानी में हम 4 बड़ी इलायची, लौंग, गोल मिर्च, दालचीनी और सिया जीरा सबको पानी में हम डाल देंगे। आज इधर हमारा पलिस्ता हो ही गया है। हमने इसमें पलिस्ता इसलिए इसमें बनाया कि इसी में हम अपना मंदी को चावल को करके मंदी इसी में हम बना लेंगे। इसलिए देखिए अब हमारा पलिस्ता कितना बढ़िया लाल, बस इसी कंडीशन में इस पलिस्ते को रखना है। इससे ज़्यादा हमें लाल नहीं करना है। इसको अब हम निकाल लेंगे, सारे पलिस्ते को निकाल लेंगे। जब हम चिकन अपना चावल और चिकन जब हम मंदी में करेंगे तभी पलिस्ते को हम ऊपर से डालेंगे। देखिए कितना बढ़िया से ये प्याज हमारा लाल हो गया है। बस इसी तरह से हमको अपने पलिस्ते को रखना है। इसी तरह से इतना ही लाल करना है, इससे ज़्यादा हमें लाल नहीं करना। इधर हमारा पानी हो गया है। अब हम सब चीज़ डाल दिए। अब देखिए हमारा पानी खौल गया है। अब हम इसमें चावल डाल देंगे। देखिए अब हम इस तरह से इसमें इस तरह से अब हम इसमें चावल डाल देंगे। सारा चावल हम इसी तरह से इसमें एक एक करके डाल देंगे। देखिए इस तरह से हम इसमें मेरा पानी हो गया। अब हम मंदी के लिए चावल बना लेते हैं। तो इस तरह से हम चावल सारे को डाल देंगे। चावल इसमें डाल दिया है। अब हम अंदाजे से अपना नमक डाल देंगे, जितना हमको नमक डालना है। देखिए इस तरह से हम अब इसमें नमक डाल देंगे ताकि हमारे चावल में हर तरफ से नमक हो जाए। हमने नमक डाल दिया। अब नमक डाल के इसको अब हम चला देंगे। इस तरह से हमारा दाना नफिस चावल हमारा बढ़िया से हो जाएगा। देखिए इस तरह से हमने सारा कर लिया। ढक देते हैं ताकि अच्छी तरह से पक जाए। इसमें नमक, तेजपत्ता हर चीज़ डाल दिया। अब हम इसमें थोड़ा सा घी भी डाल देंगे ताकि चावल आपस में चिपके नहीं। इस तरह से घी डालने से चावल आपस में चिपकता नहीं। अब हम आइए इधर हम अपना चिकन रोस्ट कर लेते हैं। इसके लिए हमने घी डाला है। घी डालने के बाद इसको गरम होने डाल देंगे। रोस्ट चिकन जो होता है वो घी से ही रोस्ट करते हैं, ग्रिल कर लेते हैं इसको। लेकिन इसको हम पहले ये कर लेंगे। घी डाल दिए सारा। घी डालने के बाद हम इसको चिकन को अपने रोस्ट कर लेंगे। हमने देसी घी दिया है, घर का बना हुआ घी। ये घी अब गर्म हो जाएगा तब हम इधर अपना चिकन को रोस्ट कर लेंगे मंदी के लिए। अभी ये गर्म हो रहा है। चावल को हम ढक देते हैं
ताकि चावल जल्दी से और बढ़िया से हो जाए। अच्छी तरह से गरम हो चुका है। गरम हो चुका है। अब हम इसमें अपना हमने जो चिकन को मैरिनेट करके रखा है, हम उसको रोस्ट कर लेते हैं। देखिए इस तरह से हम अपने चिकन को सारे को हम इसमें डाल करके रोस्ट कर लेंगे। इस तरह से हम सारे चिकन को अपने, इसलिए हमने बड़ा बड़ा पीस रखा है ताकि इसको अब हम अच्छे से रोस्ट कर सकें। इस तरह से हम सारे चिकन को अपने रोस्ट कर लेंगे। ये सारा चिकन हमारा रोस्ट हो जाएगा। कितना बढ़िया और कितना अच्छा से हो रहा है। देखिए इधर हमारा चावल बन रहा है, थोड़ा सा और इसमें फंसा है, तो अब हम इसमें एक नींबू गार करके डाल देंगे ताकि हमारा चावल खड़ा खड़ा रहे। देखिए हमने सारे चिकन को अपने रोस्ट होने के लिए डाल दिया है। इस तरह से हम सारे चिकन को अपने रोस्ट कर लेंगे। मंडी में रोस्ट चिकन ही अच्छा लगता है। इसको इस तरह से फिर अगर हो जाएगा तो हम फिर इसको इस तरह से हम पलटा लेंगे। देखो कितना बन रहा है, कितना टेंडर है अंदर से। देखो कितना अच्छा और कितना बढ़िया हो रहा है। प्लीज़ हमारे चैनल को फॉलो कीजिए ताकि हमारा भी चैनल हिट हो जाए आप लोग के सपोर्ट से। इस तरह से अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। बहुत अच्छे से फ्राइड रोस्ट हो रहा है। अब हम इसको फिर उल्टा देते हैं। एक तरफ से तो दोनों हो गया, दूसरे तरफ से भी हम इसको पलटा देते हैं ताकि ये दोनों तरफ से हमारा अच्छे तरह से गोल्डन फ्राई हो जाए। देखिए इस तरह इसमें तंदूरी का जायका आएगा, क्योंकि हमने तंदूरी मसाला मिलाया है। उसी तरह से तंदूरी का जायका आ जाएगा। देखिए इस तरह से हमने कर लिया। देखिए इसका कलर कितना बढ़िया और कितना अच्छा और कितना रोस्ट हुआ है। इस कढ़ाई में हमारा बहुत बढ़िया से रोस्ट हो जाता है। देखिए कितना अच्छा से रोस्ट है। ये हमने सारा चावल इसमें दम में लगा दिया है। ये सारा चावल हमारा दम के लिए हो गया है। अब इधर हमने मसाला पीसा था मंडी के लिए, हमने दिखा नहीं पाए आपको। अब हम आपको बोलिएगा तो हम अगले चैनल में आपका इसका रेसिपी डाल देंगे मंडी को। इसको थोड़ा थोड़ा मसाला को इस तरह से हम छीट देंगे। उसके बाद हल्का सा पलिस्ता डाल देंगे। देखिए इस तरह से हम इसको डाल देंगे। और इधर हमारा चिकन तंदूर हो चुका है। देखिए कितना अच्छा से हो गया है, एकदम लाल लाल हो गया है। अब हम इसको अपने इसमें सजा देंगे। देखिए इस तरह से हो गया। इसको अब हम अपने मंडी में डाल देंगे। पीस तो और बड़ा होना चाहिए, लेकिन क्या करें हमारे हस्बैंड इसको छोटा करवा दिए हैं। तो इस तरह हम आपको एक बार ये एकदम होल चिकन का दिखाएंगे। देखिए इस तरह से हमने कर लिया है। ये हमारा पूरा चिकन कंप्लीट हो गया। हम सब कुछ मंडी पे फ्राई कर करके अब डाल देंगे। इस तरह से हम चारों तरफ से इसको डाल देते हैं। देखिए कितना अच्छा तंदूरी, ये हमने कढ़ाई में ही अपना तंदूर को फ्राई कर लिया। देखिए इस तरह से हमारा सारा ये हो गया। कितना टेंडर और कितना जूसी और कितना ही अच्छा हुआ है। देखिए सारा हमारा चिकन इधर हो गया है। मसाला जो हम इसमें डाल दें ताकि तंदूरी का जायका आ जाए। देखिए हो गया। ऊपर से हमने तो थोड़ा सा चिकन का ये बनाया था ग्रेवी, तो उसको भी अब हम इसमें मिला करके डाल देंगे। इसमें थोड़ा सा हम सोडा डाल देते हैं। देखिए ये वाला थोड़ा सा डाल देंगे तो इसमें और अच्छा और बढ़िया ये आएगा। इस तरह से हमने थोड़ा सा ये डाल दिया है। और थोड़ा सा हम इसमें बिरयानी मंदी मसाला जो हमने बनाया, हमने आपको स्किप हो गया मेरे से, हमने आपको दिखा नहीं पाए। आप बोलिएगा तो हम आपको अपने अगले वीडियो में उसका मसाला बना करके दिखाएंगे। देखिए अब हम इसमें इस तरह से गुलाब जल और पानी का इसको डाल देंगे। पानी छीटा थोड़ा सा डाल देंगे तो हमारा चावल नरम नरम और सॉफ्ट होगा। देखिए इस तरह से हमने डाल दिया। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा
मसाला डाल देते हैं। हमने जो वो मसाला बनाया था उसको डाल देते हैं। को डाल दिया। अब हम इस पर पिस्ता थोड़ा सा डाल देते हैं। इस तरह से पिस्ता डालने से मंदी का टेस्ट बढ़िया और अच्छा लगता है। देखिए अब हमारा मंदी तैयार हो चुका है। देखिए हमारे मंदी का ये कितना बढ़िया और कितना अच्छा मंदी हमारा तैयार हुआ। अब हम इसको निकाल के आपको दिखाते हैं। चावल देखिए कितना अलग अलग है। इस तरह आप लोग भी मंदी बनाइएगा तो बनने में बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए हमारे मंदी का गोश्त भी कितना ये है। तैयार हो गया। अब हम इसमें थोड़ा सा काजू और थोड़ा सा पिस्ता डालेंगे। देखिए हमारे मंदी का गोश्त भी कितना बढ़िया और कितना टेंडर है। पिस्ता डालेंगे। देखिए अब हमारा मंदी तैयार है। उसके साथ हम थोड़ा खीरा और टमाटर और प्याज का सैलेड डालेंगे। ये देखिए जी हमारा मंदी तैयार हो गया है। बहुत ही टेस्टी। और हम इसको अब आपको देखिए हमारा चावल कितना अच्छा और कितना एकदम फरक हुआ है। एक भी चावल एक दूसरे में नहीं चिपका है। ये अब देखिए हमारा ये मंदी कितना बढ़िया और कितना अच्छा हुआ। अब हम आपको इसको टेस्ट करके दिखाते हैं। देखिए वाह बहुत बढ़िया और बहुत ही अच्छा टेस्ट है इसका। ये एकदम आसान तरीके से हमने आपको मंदी बना के दिखाया है, ताकि आप लोग भी इसको मंदी को बनाइए और कमेंट में मुझे लिख करके बताइए कि हाँ हमारा मंदी कैसा बने, या कुछ कमी भी है तो आप कमेंट में लिखिए कि मंदी किस तरह से होता है। हम तो इस तरह से अब बनाए आसान तरीके से कि आप लोग बना सके। चलिए अब मिलते हैं हम अगली वीडियो।